अध्यात्म विज्ञान कोई धर्म या संप्रदाय नहीं है, ये स्पिरिचुअल साइंस है जो कुदरत के कानून पर आधारित है। ये विज्ञान पूरे ब्रह्मांड के सभी रहस्यों को उजागर करता है और जीवन के सभी पहलुओं को समझने के लिए एक नई दृष्टि देता है। इसी को आर्ट ऑफ विजन कहते हैं, दुनिया को देखने की एक नई दृष्टि, जो अध्यात्म विज्ञानी परम पूज्य स्वामी श्री कमलेशानंद जी के निर्देशन में सनातन सत्य का अनुसंधान कर हमारे जीवन को प्रकाशित करे। जय सच्चिदानंद। अमरानी बात कहिए, पहला भी बात कहिए, महापुरुष ने मां भी घटना निर्माण किया, जैसे तो सत्य बताऊं, वो कलयुग में बात करूं। क्राइस्ट सुन थे ये जाके तोड़ लोग मारे मारने से एमु सुन थे एमने जेते समय जेके ज्ञान को ये लोग ने आपका प्रयत्न कर रहे हैं एंड नॉन कमर्शियल दिया सके लो पर दुनिया लोग कैसे कर रहे गैले जो है साथी बात कर सुन करने सिर्फ हमारे खरेला सिर्फ क्या चित्र कन्या साथी बात कर लोगों ने मानी हमारा कहीं जाना दादा भगवान ये जाने बिना ही नहीं बात कर होता नहीं जो अनुभव कर होते पर दादा भगवान ने खुद ही तो कर दो कि सर्वात्मा तो हमें विज्ञान कहवानो सर्वात करी पर लोगों दादा ने पावरा मुकी ने एक बार नेट की दो बोलता नहीं पची एक नेट की दो क्या आपको बदामाई का स्वाद अच्छा है और विज्ञान आपने शो कर આપું છે મારે વિજ્ઞાન ખુલ્લું થયું છે વિજ્ઞાન પણ લાયકાત નથી સો નથી નો ક્વોલિફિકેશન મોસ્ટ ઓફ ધે આર માઇનસ ના આઉટ ઓફ 100 માઇનસ 1 2 3 હાઉ આઈ કેન ગિવ હિમ ધ સાયન્સ ક્યાં આવ્યો ને કવિરાજે તો લખ્યું કે પાડા ને વેદ પડત સો લખ્યું પાડા એટલે જળ બુદ્ધિ ના પાડા એટલે ફિઝિકલ પાડા ની જળ બુદ્ધિ ના કે જેને જેને વિજ્ઞાન ની વાત ની પણ ધર્મ ની વાત યથાર્થ નહીં સમજાય એવા નક્કર એટલે પછી એવા ભેગા થયા હવે શું કરે એટલે પછી આખું પછી આ એમને ફોર્મેટ આપવું પડ્યું અને ત્યાર પછી જ્યારે અમેરિકા પહેલી વખત ગયા 1982 ત્યાર પછી 83 માંથી કેવા કાઢે કે અમને સાયન્ટિસ્ટ ભેગા કરો અમને આખું સાયન્સ આપવું છે ચારે ચાર વર્ષ અમને પ્રયત્ન કર્યો મહાત્માઓ ને પણ કર્યો પણ એ સંજોગ ના બેઠો અને ના બેઠો ત્યારે એમને જાતે બોલવું પડ્યું 1987-86 નો એક્ટ અને 87 કે અમારી વાત ની ટોચ જેટલું સાયન્સ બહાર પડ્યું નહીં એ પણ કોણ બોલ્યા બોલતા નથી આ બધું એક બોલી ગયા જો બીજા બોલે ને તેમ કે ટીકા કરે છે યસ કે નો એટલે સાયન્સ હતું નહીં તે પ્રશ્ન નથી સાયન્સ પણ અનુભવ હતો તે પ્રશ્ન નથી નહીં પણ નીકળ્યું નહીં આ તો પ્રશ્ન છે હવે નીકળ્યું નહીં હવે તમે એને ચોપડી મારવા જશો તો શું થશે એમને તો નીકળ્યું નહીં અને તમે શું કહો છો તો વાસ્તવિકતા શું સમજાય કે અચ્છા ત્યાર પછી જ્ઞાનીપુરુષ દાદા ભગવાનને આપતો સૂત્ર વાંચ્યું બધા બધા તો પ્રત્યક્ષ સાંભળી છે પણ તમારા માટે પરોક્ષ જ લખું છું એમને કીધું કે અમારા ગયા પછી આ વિજ્ઞાન કે પ્રથક્ષણ કરીને તમને વિગતવાર સમજાવનારા ભેગા થશે પ્રથક્ષણ કરીને ખ્યાલ આવી આ એના શબ્દ પૂછો એટલે હું કાલુ માત્ર ફેરફાર નથી પ્રથક્ષણ કરીને તમને વિજ્ઞાન વિગતવાર સમજાવશે અમારું હવે આ કુટિયું કામ કરતું 1986 માં એક્સિડન્ટ થયા પછી એમની હેલ્થ સારી પણ એમને જે કહેવું હતું તે બધું કહી દીધું એમને એટલે સુધી કીધું કે સાયન્ટિસ્ટો સામાયિક પ્રતિક્રમણમાં હાથ જ ના કાઢે આપ તો શું જ્યાં ક્રિયાકાંડની વાતો છે ત્યાં ધર્મ નથી આધ્યાત્મની વાત જો એવું દાદા ભગવાન મુક્તિનો માર્ગ જ નથી કીધું જ્યાં ક્રિયાની વાત છે ત્યાં મુક્તિનો માર્ગ જ નથી અને દાદા ભગવાન ને આપેલું પહેલું સૂત્ર આપતો સૂત્ર માં
दरे मोक्ष से जो कोई तो कई करवानी जरूर नहीं ने संसार में भटकवो हो तो दाया भगवान बोलता नहीं चला है। अबे आ केवी वस्तु छे के मैंने जे छेला समय में कीधु के हमनो अबे टाइम फिजिकल बॉडी को आई कर એટલે હવે પ્રશ્ન પૂછનારા તો હતા ને તો કર્મ શું એટલે જ્ઞાની પુરુષ દાદા ભગવાને સુંદર રીતે જેટલા મુદ્દા કહેવાના હતા એ બધા કહી દીધા ભગવાન ને મંદિર કામ જે ભગવાન માલવીની છેલ્લી દેશના કેવી હતી બંગે હતી વિધાઉટ ક્વેશ્ચન આન્સર એટલે હવે પછી શું થવાનું છે એ બધું ભગવાનનું આવી વિધાઉટ ક્વેશ્ચન આન્સર છેલ્લી દેશનામાં બોલે કહ્યા એવી રીતે અહીંયા પણ દાદા ભગવાન છેલ્લે છેલ્લે જે કરું છું વિજ્ઞાન સંદર્ભમાં જે એમને રિયલાઇઝ થતો એ લોકોને પૂછા વગર ન કહી દેતો સમજાય એટલે આવી રીતે આ જગતની અંદર હવે જ્યારે ધીમે ધીમે આ વિજ્ઞાન બહાર પડી રહ્યું છે એટલું ધ્યાન રાખવાનું વિજ્ઞાન ક્યારે વ્યક્તિનું હોય શકે નહીં અને વ્યક્તિનું હોય તો એનું વિજ્ઞાન ના કહેવાય વ્યુપાય કહેવાય આટલું તમારે સમજી લેવાનું સમજી ગયા વિજ્ઞાન વ્યક્તિ દ્વારા વ્યક્ત થઈ શકે પણ વ્યક્તિનું રામનું વિજ્ઞાન કૃષ્ણનું વિજ્ઞાન બાયુ એવું હોય બોલતા નથી ના ના વિજ્ઞાન યુનિવર્સલ ટ્રુથ હોય એનીબડી કેન રિયલાઇઝ એન્ડ એક્સપ્લેન ટુ ધ પીપલ ઓફ વર્લ્ડ યસ ઓર નો સંજોગ કોણે ઉભો થયો તો કે છે આને રિએક્શન કોણે આપ્યું તો કે આને અને આ કોણ છે તો કે હું નથી તો પછી પઝલ ક્યાં છે બોલતા મને થોડી એક પઝલ છે ને ને પ્રકૃતિ હું નથી છતાં મને બોલતા તમે પ્રકૃતિ છો આ રિએક્શન કોણે થયું સમજાય છે સારી કે ના એટલે કહેવાનો કહેવાનો ના કે અનાદિ કાળથી આપણે આ રિલેટિવ સત્ય અને ધાર્મિક સત્યમાં ફસાયા છે અને એને કારણે સનાતન સત્યનો સબ્જેક્ટ બહાર પડતો એ સબ્જેક્ટ અત્યારે અંડરગ્રાઉન્ડમાં હતો માટે આપણે એને ઓપન કર્યો અને ઓપન કરવો પડ્યો મારું આખો લાઈફ મિશન આ જ છે વર્લ્ડ વાઇડ સાયન્સ ને યુનિવર્સલ ટ્રુથ લો ને સનાતન સત્ય સનાતન ધર્મ ને પબ્લિક સમક્ષ શું કરવું ડિપેન્ડ આઉટ એન્ડ વિધાઉટ ધ ટાઇટલ ઓફ ધ પર્સન જબ સે હમારા જન્મ હુઆ ઓર સમજદાર થે વહાં સે લેકે અભી તક हमने किताबों के माध्यम से या धार्मिक किताबों के माध्यम से या धर्म गुरुओं के माध्यम से ये विद्या समझा ही नहीं और इसीलिए विज्ञान को जब समझने की शुरुआत होगी तो स्वाभाविक है कि आपको इस विज्ञान के प्रयोग को समझने में या विज्ञान के प्रयोग की प्रोसीजर क्या होती है वो समझने में समय लगेगा क्योंकि अभी तक हमने जो कुछ धर्म के माध्यम से जाना था किताबों के माध्यम से जाना था उसमें मन वचन काया से पोषात होते हैं वो बताया गया था और इसलिए वो दिखता था कि हमने कुछ किया या नहीं किया यहां विज्ञान में क्रिया नहीं होती है स्थूल क्रिया शब्द की क्रिया यहां विज्ञान में एक्सपेरिमेंट होता है क्या होता है ज्ञान दर्शन से प्रयोग होता है
कौन सा कर्म के रिलेटिव एंड रियल टेम्पररी एंड परमानेंट जो दोनों फंडामेंटली अस्तित्व अलग है, क्वालिटी अलग है, नेचर भी अलग है। टेम्पररी जो है उसका रिलेटिव सत्य है वो हमेशा टेम्पररी होता है और रियल सत्य परमानेंट है। रिलेटिव सत्य होता है वो परिवर्तनशील होता है, रियल सत्य स्थिर होता है। रिलेटिव सत्य कुदरती कानून के ऊपर आधारित है और रियल सत्य किसी के ऊपर आधारित नहीं, वो स्वाभाविक है। तो ये तीन बातें पहले फंडामेंटल समझना पड़ेगा। इसके आगे अब ये तीन बातें समझ में आ गई हमको कि टेम्पररी एंड परमानेंट, रिलेटिव एंड रियल। अभी प्रयोग है, प्रयोग का मतलब क्या होता है? दृष्टि से आप दोनों को अवस्था में अलग देखो, एक टेम्पररी है एक परमानेंट है, दोनों एक तो नहीं हो सकते। परमानेंट स्थिर है और टेम्पररी परिवर्तनशील है, तो आपको दृष्टि में दोनों अलग दिखना चाहिए ना, ये देखने की बात है। प्रयोग के अंदर क्या होता है, फिजिकल क्रिया नहीं होती है, दृष्टि से क्रिया होती है। किससे होती है? दृष्टि से। और दृष्टि में ज्ञान दर्शन ही है, क्या है? ज्ञान। दृष्टि में कोई क्रिया नहीं है। और ज्ञान दर्शन हमारे पास जो अभी सत्ता में है वो रिलेटिव सत्य वाला है, और अभी विज्ञान के माध्यम से बिना वो सनातन सत्य है। तो अभी एक लेकर आए वो दृष्टि और अभी जो प्राप्त किया वो दृष्टि, बस दोनों में ही प्रयोग है। इसमें मन वचन कार्य बीच में नहीं आता, वो ही दृष्टि का प्रयोग करना है। रिलेटिव सत्य वाले दृष्टि वो लेकर आए तो वो अपना काम स्वयं करेगी, क्योंकि वो निश्चार है। इसमें लाइव दृष्टि है वहां उपयोग करना है। पांच इंद्रियों से अनुभव में आता है वो सब रिलेटिव सत्य है और वो अपने आप काम करेगा। इसे दो व्यक्ति झगड़ा करेंगे तो आंखों से दिखेगा वही कि ये सही है ये गलत है, क्योंकि आंखों से दिखता है वो रिलेटिव सत्य है और रिलेटिव सत्य का ज्ञान के अंदर है, तो वो दिखेगा आपको कि सही है या गलत है बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट। विज्ञान क्या कहता है कि सही गलत ओपिनियन देने वाला और सही गलत की अवस्था बनी, ये दोनों क्या है? कुदरती। अंदर का ओपिनियन भी कुदरती रचना और अवस्था भी, क्योंकि डिस्चार्ज है, वो डिस्चार्ज के साथ आपका ओपिनियन जुड़ा हुआ है। ये आजकल नहीं है, आप समझो, ओपिनियन भी डिस्चार्ज है और अवस्था भी, और आंखों से दिखता है, आंखों से दिखी हुई अवस्था भी डिस्चार्ज है और इसके पीछे जो ओपिनियन है वो भी क्या है? ऑटोमोरियल, ऑटोमोरियल। जैसे मैं और एग्जांपल देता कि आपको और समझ में आ जाए, जैसे एक व्यक्ति को देखकर मेरे को राग होता है और दूसरे व्यक्ति को देखकर द्वेष होता है, और दोनों व्यक्ति के साथ मेरा फिजिकल रिलेशन नहीं है मगर देखकर ऐसा होता है, ऐसा क्यों होता है? तो क्या देखना ये कुदरती रखा है और ओपिनियन वो भी क्या है? कुदरत को लेकर आए, तो जैसे वो दिखेगा मतलब राग होगा और एक के ऊपर होता, ये दोनों रेडीमेड है, तो ये अपने आप काम करता है, इसमें आपको एफर्ट नहीं करना है, तो वो डिस्चार्ज हो गया। डिस्चार्ज का मतलब नॉट इन योर कंट्रोल, फुर्सत का मतलब इन योर कंट्रोल। बस वहां आपको मैं शुद्धात्मा हूं और मेरे प्रकाश में ये कुदरती रचना ही दिखना चाहिए। मैं शुद्धात्मा हूं और ये दिखता है मेरे प्रकाश को, वो क्या है? कुदरती रचना। जो भी दिखता है जनक से मौत तक पांच इंद्रियों से, ये सब क्या है? कुदरती। बस तो देखना वो पुरुषार्थ है और स्वयं जो ओपिनियन देता है देखकर, आंखों से देखकर, वो डिस्चार्ज है। तो यहां प्रयोग है, प्रयोग समझ एक्सपेरिमेंट, और वो इंटरनल है, बाहर एक रिलेटिव सत्य का प्रयोग डिस्चार्ज के रूप में है और सनातन सत्य का प्रयोग पुरुषार्थ के रूप में, ये दोनों पैरेलल चलेगा, क्योंकि डिस्चार्ज तो निकलेगा ही, एवरी मोमेंट निकलेगा, हर समय निकलेगा, हर व्यक्ति के साथ निकलेगा।
मगर पैरेलल हमको ये विजन का उपयोग करना है, क्योंकि ये विजन रिलेटिव सत्य को समाप्त कर देती है। क्या कर देती है? रिलेटिव सत्य की जो वैल्यू है तो क्या करती है? समाप्त कर देती है। आप समझे? और वैल्यू रहेगी तो राग द्वेष रहेगा, अगर वैल्यू नहीं रहेगी तो राग द्वेष। तो ये सनातन सत्य रिलेटिव सत्य को मिटाने के लिए मूल रूप से, क्योंकि पहले को वो दृष्टि थी और उस दृष्टि से ही ओपिनियन लगाया था पिछले अवतार में, कॉज डाले थे, तो अभी इफेक्ट तो आई थी और ओपिनियन भी निकलेगा, क्योंकि ओपिनियन से ही कॉज बना था इन अ प्रीवियस वर्ल्ड। तो अभी इफेक्ट तो कुदरत देगी कॉज की, मगर ओपिनियन से पहला निकलेगा ना, तभी तो इसको कॉज एंड इफेक्ट कहेंगे। अगर आज अगर मैंने कोई पुण्य किया तो पुण्य की भुगतान अगर नहीं होती है तो फिर पुण्य का मतलब क्या है? और कोई पाप किया है कॉज के रूप में तो इसकी इफेक्ट आएगी, तो पाप की भुगतान तो होगी ना। तो संयोग और ओपिनियन ये दोनों डिस्चार्ज है, क्या है? और ओपिनियन से भुगतान होती है, तो ओपिनियन से कॉज बने थे पिछले अवतार में, तो आज भुगतान भी कैसे होगी? ओपिनियन से ही होगी ना, अंडरस्टैंड? तो वो ओपिनियन भी क्या है? डिस्चार्ज। और उसके ऊपर हमारा ये ज्ञान दर्शन काम करेगा, यूनिवर्सल ट्रूथ, क्या है? प्योर सोल, ऑल अदर थिंग्स देन अस इज अ कुदरती, नहीं दिखता है कोई बात नहीं, आप प्रयोग चालू रखो, नहीं दिखता है मैं मानता हूं, दिखने में दिक्कत आएगी ये भी मानता हूं, मगर सनातन सत्य यही है, तो एक ना एक दिन तो हमको ये प्रयोग कंटिन्यूस करना ही पड़ेगा, स्लोली एंड साउंडली, क्योंकि इसके अलावा इंसान को जीने का, स्वस्थता से जीने का और कोई रास्ता नहीं। वितराग क्यों? वितराग रहते थे इतनी सारी विकट अवस्थाओं में भी, क्योंकि उनका ज्ञान दर्शन वितराग था, अवस्था वितराग नहीं थे, उदय वितराग नहीं था, ज्ञान दर्शन स्थिरता, ज्ञान की आप प्योर सो, और जो हो रहा है कुदरत रखता है, फिर मैं उसमें बदलने की क्यों प्रयास करूंगा, इसका टेंशन भी क्यों लूंगा, क्योंकि जो हो रहा है वो तो प्रकृति को हो रहा है, और प्रकृति भी कुदरत की है और संजोग भी कुदरत का है, और ओपिनियन है वो पिछले अवतार का प्रोग्राम है, तो आज मैं टेंशन में क्यों रहूं, जब तीनों में से कोई भी मेरे हाथ में नहीं है और मेरे कंट्रोल में, तो भी टेंशन क्यों? फिर लोग कहेंगे स्वामी जी अगर हम व्यवहार में जागृति नहीं रहेंगे तो हमारा व्यवहार बिगड़ेगा नहीं, ऐसा बुद्धि से प्रश्न होता है, तो मैंने बोला व्यवहार से नहीं होता है ये, जागृति से व्यवहार नहीं होता है, जो होता है वही जागृति है। आप समझे कि नहीं? राम जंगल के अंदर सीता जी की आज्ञा के मुताबिक सुवर्ण रूप को लेने के लिए दौड़े, वही जागृति उसके पास थी, तभी तो वो दौड़े। अभी आज किसी को प्रश्न करेंगे कि मूर्ख कभी सुवर्ण का होता है? नहीं होता है, मगर वो क्यों दौड़े? यही जागृति थी, क्योंकि वो डिस्चार्ज था ना, डिस्चार्ज मार्ग में वो राख था, वो मिके निकल था, वो उसके हाथ में इसके हाथ में नहीं था, राम इसका नाम था, आप समझो, और ये कुदरत का है, और उसका ऑपरेशन रिकॉल करते हैं कुदरत करते हैं, तो इसमें वो क्या कर सकेंगे? अंदर की जो आत्मा है वो क्या कर सकेंगे? कुछ नहीं कर सकेंगे। तो लोग इसको सुधारने के लिए मेहनत करते हैं, आप समझे, और इसीलिए सफल होते हैं। तो ये बात है,